हाय गाइस, तो आज मैं बहुत खुश हूँ। आज मेरा मिंत्रा का पार्सल आ चुका है और मैंने ऑर्डर किया था एक ईयरपॉड और एक फास्ट ट्रैक की एक घड़ी ऑर्डर की थी। आज वो दोनों पार्सल आ गए। लेट्स अनबॉक्स इट एंड सी हाउ इट्स गोइंग टू बी। इट्स लुक्स ऑसम। आज मैं बहुत खुश हूँ। तो ये रहे दोनों। ये है आपको बोट का ईयरपॉड और ये है मेरा फास्ट ट्रैक की वॉच। तो मिंत्रा वालों ने बहुत अच्छे से पैक किया है। लेट्स इसे खोल के देखते हैं। तो पहले हम इस ईयरपॉड को खोल के देखते हैं कि ये कैसा है। हाँ, लेट्स ओपन इट। ओह वाओ, डबल पैकिंग। सेफ्टी का पूरा ध्यान रखें। हाँ, चलिए। तो गाइस, आप जैसे कि आप देख सकते हैं, ये ईयरपॉड मैंने मिंत्रा के दिवाली फेस्टिवल में ऑफ़र में ऑर्डर किया है और ये आज आ चुका है। लेट्स ओपन इट एंड सी। इसकी रिव्यू बहुत ही अच्छी थी, वही देख के मैंने किया है इसे। देखते हैं मुझे कैसा लगता है ये। और इसकी ब्रांड एम्बेसडर कियारा अडवाणी है, जो कि मुझे अच्छी लगती है। शायद ये खुलना नहीं चाहता है क्या? हाँ, चलो फाइनली खुल गया। एंड दिस इज़ द वन आई वॉज वेटिंग फॉर। Oh God, it is looking awesome, man. तो गाइस, आप देख सकते हैं ये बहुत ही खूबसूरत दिख रहा है। और ये इसकी बॉक्स है, जैसे कि आप ऐसे निकाल सकते हो। आप यहाँ से सी टाइप चार्जर से यहाँ इससे चार्ज कर सकते हो। ठीक है। पैकिंग बहुत ही ज़बरदस्त है और ये ईयरपॉड भी बहुत ही ज़बरदस्त दिख रही है। इसे आप ऐसे रख सकते हो। तो गाइस, ईयरपॉड तो हो गया। अभी अपना फास्ट ट्रैक का वॉच खोल के देखता हूँ वो कैसा है। और इसे देख के मुझे बहुत ही खुशी हो रही है। ये बहुत ही अच्छा था। ओह, सी दिस इज़ द वन फास्ट ट्रैक। यार, ये डब्बे बनाते हैं, डब्बे ही इनके इतने स्टैंडर्ड होते हैं ना। जितना वॉच का प्राइस नहीं, उतना इस डब्बा ही उतना सुंदर दिख रहा है। जैसा कि देख सकते हो आप, पूरा लग रहा है कि ये रॉक बैंड क्या क्या इन्होंने बना रखा है, देखो। और गाइस, दिस इज द वन। बहुत ही अच्छी दिख रही है ये।
आज का ऑर्डर मेरा सफल रहा। थैंक यू गाइस।